चतुर बंदर। एक बार की बात है, एक पेड़ पर एक चतुर बंदर रहता था जो ताजे सुस्वादु जामुन पैदा करता था। एक दिन ऐसा आया जब एक मगरमच्छ पेड़ पर तैर कर आया और उसने बंदर से कहा कि वह बहुत लंबी दूरी तय कर चुका है और अपनी यात्रा से बेहद थक गया है। मगरमच्छ भोजन की तलाश में था और बहुत भूखा था। यह सुनकर दयालु बंदर ने उसे कुछ जामुन दिए, जिसके लिए मगरमच्छ बहुत आभारी था। उसने बंदर से पूछा कि क्या वह जल्द ही फिर से कुछ फल लेने के लिए उसके पास आ सकता है। बंदर खुशी से राजी हो गया। मगरमच्छ अगले दिन और उसके अगले दिन वापस आ गया। जल्द ही यह एक दैनिक अनुष्ठान बन गया और वे अच्छे दोस्त बन गए। जैसा कि सभी दोस्त करते हैं, उन्होंने अपने जीवन की घटनाओं पर चर्चा की और एक दूसरे को विश्वास दिलाया। मगरमच्छ ने बंदर को अपनी पत्नी के बारे में बताया जो नदी के उस पार रहती थी। तो उदार बंदर ने मगरमच्छ को अपनी पत्नी के लिए घर ले जाने के लिए कुछ अतिरिक्त जामुन देने की पेशकश की। मगरमच्छ और बंदर दोस्त की तरह करीब आते रहे और उन्होंने एक साथ जामुन खाए। बंदर अक्सर मगरमच्छ को अपनी पत्नी के लिए घर ले जाने के लिए अतिरिक्त जामुन देता था। दोनों दोस्त कितने करीब हो गए थे, इस वजह से मगरमच्छ की पत्नी ईर्ष्या करने लगी। वह उनकी दोस्ती को खत्म करना चाहती थी। उसने अपने मन में सोचा कि यदि बंदर स्वादिष्ट जामुन खाकर जीवित रहा तो उसका मांस वास्तव में मीठा होगा। इसलिए उसने मगरमच्छ से अपने दोस्त को रात के खाने पर आमंत्रित करने के लिए कहा। मगरमच्छ ने मना कर दिया क्योंकि वह जानता था कि उसकी पत्नी किसी बुरी चाल पर है। हालांकि वह बंदर का मांस खाने के लिए दृढ़ थी। उसने बीमार होने का नाटक किया और मगरमच्छ से कहा कि उसके डॉक्टर का दावा है कि केवल एक चीज जो उसे मरने से रोक सकती है, वह एक बंदर का दिल है। यह सुनते ही मगरमच्छ बंदर के पेड़ पर चढ़ गया और उससे झूठ बोला कि उसकी पत्नी ने उनके लिए स्वादिष्ट भोजन तैयार किया है। बंदर खुशी खुशी मान गया और मगरमच्छ की पीठ पर चढ़ गया। आधे रास्ते में बंदर ने देखा कि मगरमच्छ डूबने लगा है। घबराकर बंदर ने अपने मित्र से पूछा कि वह ऐसा क्यों कर रहा है। मगरमच्छ ने स्थिति को सच्चाई से समझाया। चतुर बंदर ने उसे बताया कि यह एक दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है क्योंकि उसने अपना दिल घर पर छोड़ दिया है। अगर मगरमच्छ उसे वापस ले जाता तो वह खुशी खुशी मगरमच्छ की पत्नी को वापस स्वस्थ करने के लिए अपना दिल दे देता। मूर्ख मगरमच्छ बंदर के चतुर झूठ के लिए गिर गया और वापस पेड़ पर चढ़ गया ताकि वह बंदर का दिल ले सके। जैसे ही वे पहुँचे, बंदर झट से सुरक्षा के लिए भाग गया और मगरमच्छ से कहा कि वह अपनी पत्नी को बताए कि उसने एक मूर्ख से शादी की है। कहानी का नैतिक शांत रहें और प्रतिकूल परिस्थितियों से बाहर निकलने के लिए मन की उपस्थिति का उपयोग करें। तेनाली रामा एंड द थीव्स, तेनाली रामा स्टोरी। एक शांत रात तेनाली रामा घर पर आराम कर रहा था। चांद तेज चमक रहा था। ठंडी हवा धीरे चली। अचानक तेनाली रामा ने पास की झाड़ियों से किसी को जाते हुए देखा। वह अंधेरे में झाड़ियों के पीछे छिपे हुए दो छायादार आकृतियों को देख सकता था। तेनाली रामा ने उन्हें चोर समझ लिया और उन्हें सबक सिखाने का फैसला किया। वह अपने घर के अंदर गया और अपनी पत्नी से बोला, सुनो डियर। उन्होंने जोर से जारी रखा, हमें अपने सभी कीमती सामानों को चोरी से बचाने की जरूरत है। एक धातु का बक्सा लाओ। ये सब बातें सुनकर चोर एक दूसरे की ओर खुशी से मुस्कुराए। तब तेनाली रामा ने अपनी पत्नी को अपनी योजना के बारे में बताया। उसने उसे कुछ ईंटें लाने और धातु के डिब्बे में रखने को कहा। वह धातु के डिब्बे को अपने सिर पर लाद कर पिछवाड़े के कुएं पर ले गया।
उसने डिब्बे को कुएं की दीवार पर रख दिया और कहा, मेरी प्यारी पत्नी, हमें सावधान रहना चाहिए। चोर हमारे धन को चुराने के लिए इंतजार कर रहे हैं। मैं उनसे गहनों और धन की रक्षा करना चाहता हूँ। यह हमारे घर में हमारे धन की रक्षा के लिए सबसे सुरक्षित स्थान है। अपनी पत्नी से ये शब्द कहकर उसने डिब्बे को कुएं में गिरा दिया। डिब्बा जोर से आवाज के साथ पानी में गिर गया। छप छप। तेनाली रामा और उनकी पत्नी शांति से सो गए। यह सब देख चोर खुशी से एक दूसरे के गले लग गए। आधी रात को चोरों ने कुएं के पास जाकर उसमें झांका। कुआं गहरा था और उसमें बहुत पानी था। वे उसमें कूद नहीं पाए। अतः दोनों ने कुएं की निकासी करने का निर्णय लिया। इसलिए उन्होंने कुएं से बाल्टी से पानी निकाला और पास के बगीचे में डाल दिया। उन्हें चुपचाप करना पड़ा। रात भर कुएं से पानी भरते रहे। वे थक गए। इसके अलावा वे मुश्किल से कुएं की निकासी करते हैं। वे कुछ देर आराम करने के लिए बैठे। भोर में तेनाली रामा उठा और कुएं के पास आया। उसे देखकर दोनों चोर डर के मारे कांप उठे। तेनाली रामा ने उनसे धीरे से कहा, प्रिय भाइयों, रात भर मेरे पौधों को पानी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तुमने मुझे जो सेवा दी है उसके लिए मैं तुम दोनों को राजमहल में पुरस्कृत करना चाहता हूँ। चोर बुरी तरह चौंक गए और तेनाली रामा के घर से भाग गए। शरारती गधा। एक बार एक गांव में एक व्यापारी रहता था। वह नमक का कारोबार करता था। उसने अपने गधे की पीठ पर नमक लादा और उसे बेचने के लिए नगर के बाजार में गया। रास्ते में एक नाला पड़ा। व्यापारी और उसका गधा प्रतिदिन पानी के बीच से गुजरते थे। एक दिन धारा के पार चलते समय गधा फिसल गया और धारा में गिर गया। पानी में काफी नमक घुल गया था। इस प्रकार गधे की पीठ पर से भार कम हो गया। जब वह धारा से बाहर आया तो वह तेजी से और अधिक आराम से चला। अगले दिन भी गधा बोझ कम करने के लिए पानी में बैठ गया। बहुत नमक फिर से घुल गया। व्यापारी को बात समझ में आ गई। उसने अपने गधे को सबक सिखाने का फैसला किया। उसने रुई खरीदी और उसे गधे की पीठ पर लाद दिया। जब गधा नदी में पहुंचा तो वह फिर से पानी में बैठ गया। पानी में भीगने वाली कपास का वजन दुगुना और तिगुना हो जाता है। जब गधे ने धारा से बाहर कदम रखा तो वह मुश्किल से चल सका। बाद में गधे ने शरारत के लिए क्षमा मांगी। मोरल: दुर्भावना का अंत मुसीबत में होता है।